Hello students, plus two class physics we have started and we have completed the unit 1 electrostatic. In unit 1 we have done two chapters, means unit 1 has two chapters. Chapter number 1 was electric charges and electric field density. In this particular chapter we have studied about the Gauss law, how to find out electric field, Coulomb's law, etc., etc., right? In a chapter number 2, we have studied electric potential and capacitance. So we have studied that the charge is flowing due to the potential difference and capacity of a capacitor, epsilon naught A over D. If we will keep one dielectric, one conductor in between the capacitors, then what will be the capacity? Like that, we have studied, right? There was no any type of flow of charges. Unit 1 is the electrostatic chapter. Charges, electric charge was at static rest, right? But we are going to start now the unit number 2. This unit has only one chapter. Okay, has only one chapter, which is chapter number 3. So these are two chapters. Now we are going to start third chapter, current electricity. Clear? What is current electricity? In all this unit, first one, in both the chapters, first and second, charges was at rest. Charge when was at rest, due to that what was the potential, due to that what was the electric field, all these things we have studied already, right? What now? The charges will come in motion. These things we are going to study. Charge in a motions. See, current means when a charge is flowing, right? Deko, one charge is there and it is at rest. Will it has electricity? If I will ask to you, then you will say yes, it will have electricity. What that is called static electricity, right? When the charges come in motion, then the electricity particular name will be current electricity. Current electricity jo flow hunda hai charges ide bare tusi ta bilkul jande ho, baira de vich jo charge flow hunda hai us flow di wajah de naal current hunda hai ode vich. Static electricity, what is that? You have felt many times these, if you went to the kitchen in these days to cook some food or to make a tea, hai na, agar tusi kitchen ch gaye ho tusi kai baar dekhe ho na ve tusi lighter nu on kar diya ta tuhanu chatka lagda hai, lagda ve current lag gaya, hoya kade, hai na, eh ji hunda static electricity di wajah de naal hunda. Static nu main zara thoda de hor explain karna chahunga. जस्ट इमेजिन कि तुहाडे कोल एक कार है और कार बहुत फास्ट चल रही है, हवा दे नाल विद एयर द कार हैज अ फ्रिक्शन, है ना, हेयर इज एयर हेयर इज अ कार, ड्यू टू दैट फ्रिक्शन द चार्ज इज अपीयरिंग ऑन अ कार. व्हाट एज द टायर्स आर इंसुलेटर्स, देयर इज नो proper path for the flow of charges. The charge remain on the doors, right, on the body of the car. So if you will touch the door of the car, then you can get a shock. Tuhanu chatka lag sakda hai, right? Chalo hun aliyan jo cars ne oh thodi advance ban giyan ne, unna de jo tire ne unna de vich hun carbon paata, is vaste jo charges banda hai door te oh flow kar janda hai ग्राउंड नूं. पहले वाली पुरानी कारां दे विच की हुंदा सी, ओ डोर ते ही रह जांदा सी, और जब हाथ लांदे सी तां ओ तुहाडी बॉडी दे थ्रू, है ना, तुसी हाथ लाया इत्थे हाथ लाता तां तुहाडी बॉडी इक गुड कंडक्टर है, इहदे थ्रू चार्ज ग्राउंड नूं जाएगा. फिर की होया, करंट बन गया, चार्ज तुहाडी बॉडी ते गया ना नीचे, तां तुहानूं ओ करंट झटका देगा, राइट. इहनूं बोलदे आ स्टैटिक इलैक्ट्रिसिटी. There is a very important conceptual question of NCERT that in old time,
ठीक, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दिस टाइम, इन ओल्ड टाइम व्हाट वाज हैपनिंग, द व्हीकल्स, द ट्रक्स विच कैरीज द इनफ्लेमेबल मटेरियल्स, इनफ्लेमेबल मीन्स लाइक डीजल, पेट्रोल और एनी गैस विच आर कैरिंग, है ना, जिन्हों के कोल है, मतलब एक मान लो ट्रक है, ये अंदर बहुत सारा तेल और जा रहा है, राइट, जब जा रहा है बहुत फास्ट चल रहा है, ये उपर चार्ज आ जाएगा, अगर मान लो ये नाल कोई एक किसी पेड़ की तनी है ना उदा ब्रांच टच कर गई तो वह चार्ज ऊ जंप करेगा, है ना, ब्रांच नू जंप करेगा, जंप मतलब क्या होता, चार्ज का जंप करना क्या होता, स्पार्किंग बोलते हैं उन्होंने, बड़ी डिटेल च करा, कार च इस ट्रक च चार्ज जंप कर गया, स्पार्किंग होगी, तो एक तेल बिच है, जिम्मे स्पार्क हुई तेल ने अग फड़ लेनी है, वो जल जाने, तो असी चाहते सी पुराने टाइम च भी इस व्हीकल दे उपर चार्ज ना रहे, पहले की होंगे टायर ना रबड़ दे बने होंगे सी बेटा, चार्ज नीचे नहीं जाता सी, बट हूँ तो उन्होंने टायर दे विच कार्बन पाता, गुड कंडक्टर ने, चार्ज जिमें बॉडी ते आया वो टायर दे थ्रू अर्थ हो जाता है, जमीन नू चला जाता है, बट ओल्ड टाइम च नहीं जाता सी, वह बॉडी के उपर ही रह जाता सी, ता की करते सी उस टाइम, वन आयरन लोहे की चेन, वन आयरन चेन वो पिछे हैंग कर देंदे सी, लटका देंदे सी, है ना, जिवें ट्रक है वो नाल लटका देंदे सी, और जमीन के नाल लगती लगती जाती सी, जो भी चार्ज बनिया बॉडी ते वो उस चेन के थ्रू जमीन चला जाता सी, जिस ते स्पार्किंग नहीं होंदी सी, पर ये भी बहुत रिस्की सी, है ना, चेन नीचे जाऊगी तो स्पार्किंग तो वह भी क्रिएट करूगी, सो द साइंटिस्ट है ना, द व्हीकल्स कंपनीज हैज चेंज द टायर्स फ्रॉम रबड़ टू रबड़ प्लस कार्बन मिक्सचर, नाउ दे आर रबड़ एंड कार्बन मिक्सचर, सो स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी तुम्हें बहुत डिटेल समझ आ गई होनी है, भी चार्ज जो रेस्ट होंदा है उदे कोल जो इलेक्ट्रिसिटी उन्हें स्टैटिक बोलता, रुका होया चार्ज, और जब चार्ज फ्लो करेगा उन्हें असी करंट इलेक्ट्रिसिटी बोलिया, आ डेफिनेशन है, द ब्रांच ऑफ फिजिक्स विच डील्स विद द स्टडी ऑफ चार्ज इन मोशन इज कॉल्ड करंट इलेक्ट्रिसिटी, क्लियर, चार्ज इन मोशन, एक सबस्टांस दे विच करंट है ना, चार्ज मोशन दे विच है, चार्ज जो हुंदा है जिदी वजह दे नाल करंट हुंदा है उन्हें बोलते हैं करंट कैरियर्स, करंट नू ले जाने वाला, है ना, करंट इज ड्यू टू द फ्लो ऑफ some charges, some charge carriers, कुछ charges दी वजह दे नाल, which are known as current carriers, जिना दी वजह दे नाल चार्ज फ्लो करता है, जो लेके जांदे ने चार्ज नूं, उन्हां नूं करंट कैरियर्स बोल दिंदे ने, है ना, जिवें आपां गल करिए सॉलिड्स दी, सॉलिड दे विच मन लो कॉपर है ना, सिल्वर है ना, सिल्वर इज द बेस्ट कंडक्टर, दिस इज द न्यूक्लियस and it has some electrons outside, है ना, ये जो बाहर आ रहे electrons ने तुसी उन्हां नूं की बोलते हो, balance electrons, they are very free, है ना, they are free to move, so these free electrons जिवें तुसी conductor दे विच, है ना, इस एक conductor है, इस नूं तुसी एक cell दे नाल जोड़ लिया, ता इदे विच electrons flow कर जाएंगे, कौन वाले, balance electrons, ठीक है, सो सॉलिड्स दे विच चार्ज कैरियर्स कौन हो गया, फ्री इलेक्ट्रॉन्स, कंडक्टर्स दे विच सेमीकंडक्टर होंगे ने, एक सिलिकॉन, जर्मेनियम वगैरह, यू विल स्टडी इन डिटेल्स इन नाइन्थ क्लास, इन नाइन्थ चैप्टर, तो सेमीकंडक्टर्स दे विच तुसी केमिस्ट्री च भी पढ़ोगे इन्हां दे बारे च, पी टाइप, एन टाइप डोपिंग, है ना, होल्स, तो होल्स और इलेक्ट्रॉन्स, होल्स मतलब पॉजिटिव चार्ज ही होंदा एक तरह का, होल्स और इलेक्ट्रॉन्स आर द चार्ज कैरियर्स, इन गैसेस, है ना, अगर असी कंडक्टर की गल करिए, सेमीकंडक्टर हो गए, है ना, और अगर असी हुण गैसेस की गल करें, इंसुलेटर्स की गल करते हैं, पहले इंसुलेटर्स, सेमीकंडक्टर हो गए, देन वी विल टॉक अबाउट इंसुलेटर्स, ओके, इंसुलेटर्स के कोल कोई फ्री चार्ज कैरियर्स नहीं होता, नो फ्री चार्ज कैरियर्स, क्लियर, now we will study about the liquids, liquids de vich kaun
है ना, कंडक्टर, सेमीलेटर, इंसुलेटर सारे सॉलिड्स है ना, जिमें रबड़ हो गया, जीकॉन जर्मेनियम हो गया, कॉपर सिल्वर हो गया है ना। नाउ इन लिक्विड्स, लिक्विड्स मीन्स जस्ट लाइक कॉपर सल्फेट है ना, जस्ट लाइक NaCl सोडियम क्लोराइड है ना। एक तुसी यू हैव स्टडीड इन एट्थ क्लास आल्सो दिस थिंग दैट इन अ कंटेनर इफ वी आर टेकिंग द लिक्विड्स है ना एंड वी आर गिविंग द सप्लाई टू इट इलेक्ट्रिक फील्ड सप्लाई करंट सप्लाई देन लिक्विड्स गेट कन्वर्टेड टू पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयंस है ना, पॉजिटिव आयंस एंड नेगेटिव आयंस विच आर नाउ दिस लिक्विड इज नाउ कॉल्ड इलेक्ट्रोलाइट। इलेक्ट्रोलाइट मीन्स लिक्विड विच कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी एंड दे हैव कैटायंस पॉजिटिव चार्ज एंड एनायंस एज अ चार्ज कैरियर्स। नाउ लेट अस डिस्कस अबाउट गैसेस। नॉर्मली द गैसेस आर वेरी बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, वो कंडक्ट नहीं करती। बट अगर गैसेस नू असी लो प्रेशर एंड हाई टेंपरेचर हाई पोटेंशियल डिफरेंस दे, कदे तुसी देखिया गैस कंडक्टिंग कर दी, यस लाइटनिंग दे टाइम बेटा हवा दे थ्रू, हवा दे थ्रू इलेक्ट्रिसिटी नीचे आ जाती है ना, वो लाइट नीचे आ जाती है इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी एक्चुअली वो नीचे, क्योंकि हवा उस टाइम कंडक्टर बन गई। क्यों बनी? क्योंकि बहुत ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस होता है उस टाइम, वो बहुत ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस होता है उस इलेक्ट्रिसिटी के कोल, तो कंडक्टर बन गई राइट। तो गैसेस भी कंडक्टर बन जाती है ना इस कंडीशन दे विच, इलेक्ट्रॉन्स एंड पॉजिटिव आयंस एंड पॉजिटिव आयंस आर द चार्ज कैरियर्स। की होया बेटा, गैस नू तुसी बहुत ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस देता या एक्सरे गैस दे मोलीक्यूल्स नू देती है ना, मान लो एक गैस है, इस मोलीक्यूल नू तुसी एक्सरे देती तो ए मोलीक्यूल जो है ये टूट जाएगा इलेक्ट्रॉन्स और पॉजिटिव आयंस, फिर ये मूव कर सकते हैं ठीक है, समझा रहा थानू। सो क्या हो गया, करंट कैरियर्स इस तरह सॉलिड्स और लिक्विड्स और गैसेस दे होंदे ने बेटा, ये जस्ट थोड़े नॉलेज ले लिया है, पेपर दे विच आ चीज बिल्कुल नहीं आती होंगी बेटा, ना ये डेफिनेशन आने वाली है राइट। आई एम टेकिंग नाउ द टॉपिक विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू ऑल्सो एंड फॉर द बेसिक नॉलेज ऑल्सो। द फर्दर टॉपिक्स विल बी क्लियर ओनली इफ यू विल अंडरस्टैंड व्हाट इज इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, EMF is the short form. To make it clear, firstly, I would like to tell to you about a cell, that what is a cell. Lower classes, in lower classes, you have said little bit about it. Cell de vich ki hunda hai? Thoda bahut ide vich tusi padhya hai ki ek electrolyte vich paya hunda hai और दो इलेक्ट्रोड्स होंगे, टू इलेक्ट्रोड्स है ना, वन हैज अ पॉजिटिव चार्ज एंड सेकंड हैज अ नेगेटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज मींस, नेगेटिव चार्ज मींस इट हैज एक्सेस इन एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स एंड इट हैज शॉर्टेज ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, दिस इज द मीनिंग। पॉजिटिव मींस हायर पोटेंशियल एंड नेगेटिव मींस लोअर पोटेंशियल, lower potentials right। So higher minus lower means there is some potential difference. Potential difference I told you already that just like there is a mountain, high top, high potential means top and bottom is a low potential. So water flows from high to lower itself. In the same way here, this is the high potential, this is the lower potential, and it creates a potential difference. Okay, due to it, the charge can flow. Now, we have connected it with one resistance, balav you can say, and one key. We are keeping it in open conditions.
No, whatever potential difference is here at this time, that is called the EMF. It is the maximum potential difference at this time, right? Is the maximum potential difference between the two electrodes of the cell when no current is drawn from the cell. When no current is drawn from the cell. Meaning is, or in open circuit. Jab toda circuit open hai, ta jitna potential difference banya, unho si maximum potential difference bola ke. Sabse jyada honda hai kyunki, right? That is called electromotive force. Matlab electromotive force is cell the potential difference hui. Naturally, potential difference the unit volt honda hai, ta idha SI unit jo hai, oh, volt banega. Confused nahi hona hai. Electromotive force is actually the potentials, right? A naam kyun paya hai, main tonu ude vich bhi aaunga. Now see, just you have closed the key now. To see key close karti. Now what will happen? Electrons start to flow this way, this side. Means electron will decrease here and electron will come here and neutralize this. Means positive charge also will decrease and negative also like that. Means the potential difference which was due to the more charges now. Now the charge if decreases, then the potential difference will also decrease. Is it clear? So that's why I have said in an open circuit maximum potential difference. When it will be closed, then the potential difference here will be some less than this maximum. Means there will be some decrease. And that potential difference in a closed circuit is known as terminal potential difference. We will study in detail in a later topics, right? We are denoting that with B. Note it, electromotive force we are denoting by small e, this way. This is a electromotive force. Dhyan rakhna beta, electric field is tarah likhde ne aur EMF is tarah likhde ne. Okay, ta tuhanu electromotive force samajh aa gayi. की होती है क्लोज्ड ओपन सर्किट दे विच इना दुनी इलेक्ट्रोड्स दी पोटेंशियल नू असी बोलते हैं ईएमएफ इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स हुने इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स वर्ड क्यों जुड़िया ये मैं तुम्हें समझाने की कोशिश करूंगा जस्ट इमेजिन तुसी इत्थे कंडक्टर कोई जोड़ लिया ओके This is like that. इस कंडक्टर दे विच इलेक्ट्रॉन्स जेने वो बहुत रैंडमली मूव कर रहे होंगे ने इस तरह मान लो ये कंडक्टर है डस्टर तुहाडा बेटा इहदे विच इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे ने यस कर रहे ने बेटा बिल्कुल कर रहे ने दे आर गैटिंग द हीट दीज इलेक्ट्रॉन्स आर गैटिंग द हीट फ्रॉम द सराउंडिंग रूम टेंपरेचर ते इन्हां नूं हीट मिल रही है और घूम रहे ने अंदर बाहर आ रहा कोई नहीं कोई नहीं आ रहा वो अंदर दे अंदर रैंडमली मूव कर रहे हैं कोई एक पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं है राइट जिवें ही तुसी एक की नू क्लोज करोगे तो की होएगा ये जो इलेक्ट्रॉन्स ने ये एक पर्टिकुलर डायरेक्शन नू एक पर्टिकुलर डायरेक्शन नू एक्चुअल पाथ दी गल असी लेट करांगे बट इस तरह ये पॉजिटिव की तरफ और नेगेटिव की तरफ नू मूव करना शुरू कर देंगे ठीक है इत्थे मान लो तुसी की नू क्लोज करता है समझो जब तुसी की नू क्लोज किया तो की होया ये पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज नू अपनी तरफ खींच रहा दीज आर द इलेक्ट्रॉन्स ठीक है इत्थों ते इलेक्ट्रॉन चले और वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन नू चलना शुरू हो गए एक प्रॉपर डायरेक्शन बन गई इलेक्ट्रॉन्स थी दिस इज द रैंडम डायरेक्शन व्हेन सर्किट इज ओपन एंड दिस इज द वन पर्टिकुलर डायरेक्शन नेगेटिव टू पॉजिटिव ध्यान रखो नेगेटिव टू पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन्स डायरेक्शंस एंड इट इज नोन एज नाउ करंट जब एक पर्टिकुलर डायरेक्शन नु चार्ज चल पाएगा फिर करंट होएगा बेटा इत्थे कोई करंट नहीं है मान लो ये हुण लोहे का पीस है तुसी हाथ लाओ कोई करंट नहीं लगना क्योंकि एक पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं है
हूँ इतने लाओगे तो करंट लगेगा, देयर विल बी अ पर्टिकुलर डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ओके दैट्स व्हाई नो करंट इज हियर. सो व्हाट दिस सेल पोटेंशियल डिफरेंस हैज डन, इसने क्या किया, इसने इलेक्ट्रॉन्स नू एक पर्टिकुलर डायरेक्शन नू जान नू मोटिवेट किया, है ना, इलेक्ट्रॉन नू एक पर्टिकुलर डायरेक्शन नू जान नू एक फोर्स लाती मोटिवेट करता. सो ईएमएफ वर्क इज इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स टू मोटिवेट इलेक्ट्रॉन्स, मोटिव मीनिंग टू मोटिवेट इलेक्ट्रॉन्स टू मूव इन पर्टिकुलर डायरेक्शन. सो इसलिए नाम पड़े इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स. सो इधर पोटेंशियल डिफरेंस नू असी इस तरह इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स बोलते हैं, ठीक है. ऐसा यूनिट तुम्हें समझ आ गया सी बोल्ट. और एक होर इहदा यूनिट है जूल पर सेकेंड, जिवें तुसीं आ फार्मूला पढ़िया ही है जूल पर कूलम, सॉरी जूल पर कूलम. सो यह फार्मूला तुम्हें पता ही है, ठीक है. इस तरह करके ये इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स होगी, क्लियर. Now, what is the difference between the EMF and potential difference? So, the first difference is, it is related with the source. EMF कौन देंदा है? EMF देंदा है cell, ठीक है. EMF देंदा है battery. EMF देंदा है generator, है ना. अगर ये होंगे ता ही EMF मिलेगी, क्लियर. पोटेंशियल डिफरेंस इट इज रिलेटेड विद एनी टू पॉइंट्स ऑफ द क्लोज सर्किट. तुहानू पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए तो ये दो पॉइंट्स ले लो सर्किट के विच जरूरी, है ना, तो ये कोई भी दो पॉइंट्स हो सकते हैं अलग अलग, ठीक है. तो ये पोटेंशियल डिफरेंस है. इट इज अ कॉज एंड इट इज एन इफेक्ट. ये जो बैटरी है, ये जो सैल है, इसकी वजह के नाल इस सर्किट के विच करंट होना है, एक काज है उसका, ठीक है. ए होएगा फिर इनू अलग पोटेंशियल मिलेगी, इनू अलग मिलेगी. तो इट इज अ काज एंड इट इज इफेक्ट, ठीक है. तो आपके पेरेंट्स काज ने और तुसी इफेक्ट हो ना, समझ आ रहा. पेरेंट्स हैगे ता तुसी हो ना, क्लियर हो गया. वही है, एक काज है बेटा सर, ठीक है, इट इज अ काज. थर्ड डेफिनेशन, इट इज द मैक्सिमम पोटेंशियल डिफरेंस व्हेन सर्किट इज ओपन, है ना. सर्किट ओपन है, तुसी इतों का पोटेंशियल डिफरेंस पता करोगे ईएमएफ पता लगेगी. एंड इट इज द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन एनी टू पॉइंट्स ऑफ द सर्किट व्हेन करंट इज फ्लोइंग. जब ए फ्लो कर गया करंट तो इतने का पोटेंशियल डिफरेंस अलग आएगा, इतने का पोटेंशियल डिफरेंस अलग आएगा, यू नो बैटर नाउ, है ना. तो ईएमएफ तो ये इलेक्ट्रोड्स से ही निकलनी है जब सर्किट ओपन है, और पोटेंशियल डिफरेंस इधरों निकल जाऊगा, इधरों निकल जाऊगा, राइट. फोर्थ पॉइंट, अब पॉइंट तो मैं तुम्हें दस दूंगा बट ये थोड़ा जहा तुम तीन चार लैक्चर बाद समझ आएगा बड़ा डिटेल. इट इज इक्वल टू पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ अ सेल एंड ऑल कंपोनेंट्स. मान लो तुम सर्किट क्लोज कर लिया, ठीक. हूँ मैं तुम्हें कहा कि बेटा ईएमएफ ऑफ दिस सेल किन्नी है, यदि ईएमएफ किन्नी सी. देखो अगर ये ओपन सी और ये फोर बोल्ट यदि ईएमएफ सी, ठीक. जब मैं सर्किट को क्लोज कर लिया तो हूँ इतने का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो घट जाएगा, ठीक. उतना फोर वोल्ट नहीं मिलेगा, राइट. हूँ समझो कि इस सेल नू मिले टू वोल्ट, इस नू मिले इस रजिस्टर नू, राइट, और इस नू मिले और पॉइंट फाइव जे ए अंदर सेल दे अंदर भी कुछ वोल्टेज रह जाती है वो लेना, वो तुम समझोगे इंटरनल रजिस्टेंस होती है सेल के अंदर. ਤੁਸੀਂ ਛੋਟੀਆਂ ਕਲਾਸਾਂ 'ਚ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ. ਅਗਰ ਇਹਦੇ ਕੋਲ 4 ਵੋਲਟ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ 2 ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ 2, ਟੋਟਲ B ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ B1 ਪਲੱਸ B2 ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ. ਬਟ ਨਾਓ ਇਨ ਅ ਪਲੱਸ 2 ਕਲਾਸ ਵੀ ਆਰ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਸਟੱਡੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਵਟ ਇਜ਼ ਹੈਪਨਿੰਗ ਵੈਨ ਦਾ ਸੈੱਲ ਵਿਲ ਬੀ ਕਲੋਜ ਕਰੈਕਟਡ ਇਨ ਅ ਕਲੋਜ ਸਰਕਿਟ ਦੈਨ ਸਮ ਵੋਲਟੇਜ ਵਿਲ ਬੀ ਕੰਜ਼ਿਊਮਡ ਬਾਈ ਸੈੱਲ ਇਟਸੈਲਫ ਆਲਸੋ ਡਿਊ ਟੂ ਇਟਸ ਇੰਟਰਨਲ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸ. Here is a resistance, here is a resistance, here also. So it is getting 2, it is 1.5 and it is 0.5. The total becomes 4 again. So it is equal to the potential difference of a cell of all the components, right? Lekin the potential difference jo hunda hai, potential difference simple wala, or the simple difference between two points hunda hai. Eh do points da le liya bas. Ek component da across le sakde hain. अगर ईएमएफ लेनी है तो सारे का जोड़ना पड़ना और ये दो पॉइंट्स के बीच हो सकता है. ओके बेटा, थैंक यू.